हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल सिंजन टॉय जोन। और आपको पता होगा आज कौन सा वीडियो होने वाला है। आज होने वाला है मेरा ड्रीम कार का वीडियो। हाँ फ्रेंड्स, सच में। और ये है रॉक क्रॉलर। इस कार का नाम देखिए, ये है एक रॉक क्रॉलर। ब्लू कलर में मैंने ऑर्डर किया था। देखिए ब्लू, इसका ग्रीन भी आता है। मुझे ब्लू ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं ब्लू कलर में गया था, ब्लू आ गया। बहुत ही अच्छा कार है। अगर ग्राउंड में मैं इसको लेके जाऊँ ना, क्या बोलूँ, ये हवाओं से बातें करता है। ये कार पत्थरों में तो ऐसे क्रॉल कर देता है, इसलिए इसका नाम है रॉक क्रॉलर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इसको खोलने से पहले मैं आपको इसका लिंक दिखा देता हूँ। तो देखिए कैसा कार है। ब्लू कलर में, ग्रीन में भी आता है। और मैंने ऑर्डर किया था ये ब्लू कलर का, ये ब्लू। और रिमोट देखिए कैसा है। फ्रेंड्स, इसका प्राइस है 1129 रुपीज़। तो इसके साथ हमें रिचार्जेबल बैटरी मिल जाता है, केबल भी मिलता है इसके साथ। रिचार्जेबल है तो केबल तो मिलेगा ही, मैं भी ना। मटेरियल प्लास्टिक का है। बैटरी ऑपरेटेड 3 बैटरीज। ओ रिचार्जेबल बैटरीज, एज 3 years प्लस, विथ हाइट 12 इंचेस इंटू 8 इंचेस। वाह, अच्छा कार है। तो चलिए अब शुरू करते हैं। डिस्क्रिप्शन दे देता हूँ कार का। तो देखिए इसका रिमोट कैसा है, न्यू टेक्नोलॉजी, एकदम कैसा बोलूं, गन की तरह है। ऐसे डिस्काउंट इससे ये होता है फॉरवर्ड, ऐसे करने से, और ऐसे करने से बैकवर्ड। और आप सोच रहे होंगे, अरे भाई ये व्हील क्या है, इसको कैसे करना है। इससे होता है, ऐसे करने से ये होता है लेफ्ट, ऐसे करने से होता है राइट। ये आजकल का न्यू टेक्नोलॉजी है। बचपन में तो मैं ऐसे रिमोट से खेला था। फ्रेंड्स देखिए कितने सारे कार्स हैं यहाँ पे। ये सब अलग अलग मॉडल्स हैं, सब अलग अलग मॉडल्स। तो मैंने लिया है ये रॉक क्रॉलर, क्योंकि मुझे यही पसंद है। देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, देखिए सुपर क्लाइंबिंग एबिलिटी, शॉक एब्जॉर्बर स्प्रिंग। ओ भाई, रिमोट कंट्रोल सबको पता ही है। और यहाँ पे है स्ट्रॉन्ग इंजन, ये इंजन भी है। ये मोटर से नहीं चलता, ये इंजन से चलता है। फ्रेंड्स अभी मेन चीज करते हैं, अनबॉक्सिंग। खुल जाएगा, खुल गया। अभी निकल रहा है कार। तो काफी अच्छा है, साइज में भी अच्छा है। देखिए फ्रेंड्स, शायद गाड़ी पे सॉकर लगे हुए हैं और शॉक एब्जॉर्बर, इसको बोलते हैं शॉक एब्जॉर्बर। देखिए कितने अच्छे हैं, ऐसे बैठ जाते हैं, अप डाउन खुल जाएगा। बहुत ही अच्छा फंक्शन लगा मुझे। वो पीछे टायर भी दिए हुए हैं डिजाइन के लिए, जैसे जीप में होता है ना पीछे वाला टायर, वैसे। अच्छा है। तो इसको रिमोट को बाहर निकाल लेते हैं। फ्रेंड्स रिमोट में इसका बैटरी डाल लेते हैं, रिमोट में। देखिए अब लाइट जल रहा है। कार खोल लेते हैं इसको। बस हो गया इसको। बस हो गया, चलो। अरे मैंने तो इसका ये कट करना ही भूल गया, गाड़ी चलेगा कैसे। फ्रेंड्स हो गया है, ऑन कर लेते हैं, वो चला के देखते हैं। फ्रेंड्स इसके साथ एक केबल दिया है, इसको ये एडाप्टर में लगा के बैटरी को घुसा के चार्ज करना होता है ऐसे। ये 2x है, और 2x का मतलब इसका दोनों ड्राइव घूमता है पीछे, और 4x मतलब ये 4 ड्राइव घूमता है। तो टेस्ट करते हैं एक बार, देखते हैं कैसा चलता है। तो लेट्स गो। फ्रेंड्स एक चीज़ देखिए, इससे आता है फॉरवर्ड बैकवर्ड, इससे बैकवर्ड, इससे फॉरवर्ड। और मैं आपको दिखाता हूँ ये लेफ़्ट राइट कैसा होता है। ये लेफ़्ट राइट ऐसे होता है। तो कार को इससे होता है फॉरवर्ड बैकवर्ड, लेफ़्ट राइट। अभी हम आ गए हैं हमारे छत में। अभी इसको टेस्ट करके देखते हैं ये छत में कैसे है। ये तो बहुत स्पीड में चल रहा था, इंजन से चल रहा है फ्रेंड्स, आपको पता ही होगा। तो चलो इसको ऑन ही है। फ्रेंड्स ये देखिए, यहाँ से हो जाता है ये ऑफ,
और ये ऑन। आप और एक बार देख लीजिए, ये लेफ्ट राइट कैसे ऐसे ऐसे होता है। ये इससे होता है ये फॉरवर्ड और इससे होता है ये बैकवर्ड। ओ स्पीड अच्छा है इसका। गाड़ी तो मस्त है, मुझे बहुत ही अच्छा लगा। प्रोडक्ट अच्छा है इसका। मैं हल्का से रेस दे रहा हूँ ना। अभी इसको एक बार टर्न कर देंगे। इससे ही आगे और इससे पीछे। अच्छा नहीं बहुत स्मूथ चल रहा है। मेरे पास अभी दो कारें हो गए हैं, एक रॉक क्लाइंबिंग और एक फरारी ला फरारी। तो इसका प्राइस आपको पता ही होगा और इसका प्राइस है 899 रुपीज़। ये आपको कौन सा अच्छा लगा बोलिएगा कमेंट सेक्शन में। और दोनों कार का रिमोट है, इस कार का रिमोट है और ये इसका रिमोट है। अभी दोनों कार को चला के देखेंगे कि कौन सा कार चलता है। और इसका चार्ज थोड़ा कम है फ्रेंड्स। हाँ तो देखते हैं एक बार। और इसका फुल चार्ज है फ्रेंड्स, देखेगा नहीं इसको मैं नहीं चलाऊंगा वरना ये कार अभी गिर जाएगा। दोनों एक ही रिमोट से चलता है। चलो इसको नीचे चला के देखते हैं एक बार। ये रिमोट से चलेगा ये। चार्ज कम है, इसको चला के देखते हैं इसके ऊपर। हाँ नीचे इधर पता नहीं। ये चढ़ गया। तो इस कार का खासियत क्या है मैं दिखा देता हूँ। गेट खुल गया जो ऊपर। दोनों रिचार्जेबल दोनों कार। मैं इससे जाऊंगा ये चलेगा। क्या टेक्नोलॉजी है। ये रिमोट